हाय एवरीवन, वेलकम टू अ हेल्थ केयर। आज मैं आपके लिए लाई हूँ कफ सिरप, जो खांसी के लिए तो बहुत ही अच्छा रहता है। आइविरल कफ सिरप, तो इसका मैं पूरा नाम पढ़ती हूँ। एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड ग्लूफेनासाइन टर्बुटेलाइन सल्फेट एंड मेंथॉल सिरप। आपको बहुत सारे कफ सिरप मिल जाएंगे अगर आप देखेंगे तो, अगर डॉक्टर्स देते हैं। लेकिन ये एक आइविरल कफ सिरप जो है, ये मैं आपको बता दूँ कि अगर आपके बच्चे को 7 दिन हुआ है खांसी, या 3 दिन हुआ, 2 दिन हुआ, तो ये आप दीजिए कफ सिरप। बहुत अच्छा है। जैसे कि आपके बच्चे को कुछ नाक में प्रॉब्लम हो रहा है, सर्दी हो गई है, कफ हो गया है, खांसी बहुत हो रही है, तो आप ये दीजिए। 7 दिन तक अगर आपको ठीक नहीं होता है तो आप दूसरा यूज़ कीजिए, क्योंकि मैंने ये दिया है अपने बच्चे को आइविरल कफ सिरप, तो लेकिन 2-3 दिन तक हुआ था उसको खांसी बुखार, तो वो ठीक हो गया। मैंने इसको दिया था। उसके बाद मैंने दूसरे टाइम उसको यूज़ किया, लेकिन उसको 7 दिन से ज़्यादा हो गया था, तो मैंने ये यूज़ किया था आइविरल कफ सिरप। तो वो इतना फ़ायदा नहीं दिया, ठीक हुआ, लेकिन जब तक मैं दवा पिलाई तब तक ठीक हुआ, उतना फिर ठीक नहीं हुआ। तो इसलिए अगर आपके बच्चे को 7 दिन के अंदर तक कोई खांसी बुखार या कुछ भी हो तो आप ये दे दें, आप ठीक हो जाएगा। अगर हम इसका साइड इफ़ेक्ट देखूं तो मैं अभी तक इसका साइड इफ़ेक्ट मैंने को देखा नहीं है। अगर हाँ, अगर कोई साइड इफ़ेक्ट आपके बच्चे को हो रहा है तो नॉर्मली स्टमक पेन या एलर्जी थोड़ा बहुत कुछ हो तो समझ जाइए और ये आइविरल कफ सिरप बंद कर दीजिए। जेन्युइनली मैं बोलूँ तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, मैंने जहाँ तक यूज़ किया है। चलिए अब इसके प्राइस देखते हैं। 75 रुपीज़ है। कोई भी आपको मेडिकल शॉप में ईज़िली मिल जाएगा, आप कोई भी मेडिकल शॉप से ले सकते हो। अगर आप पिलाते हो तो इसको शेक ज़रूर कीजिए, शेक करके ही पिलाइए। और 5 ml देना है अगर 2 साल के ऊपर आपका बच्चा है। अगर नीचे है तो 2.5 दीजिए। हाँ, डॉक्टर कहते हैं 5 ml दीजिए, लेकिन नहीं, अगर 2 साल के नीचे है ना तो 2.5 दीजिए। मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि मैंने बहुत मेडिकल में मेडिसिन्स के बारे में बहुत जानती हूँ, मुझे बहुत नॉलेज है, इसके लिए मैं बोल रही हूँ 2.5 दे। अगर बच्चा आपका छोटा है, 2 साल के नीचे है, 1.5 साल तक है, तो 1.5 साल के ऊपर है तो भी आप 2 ml 5 ml दे सकते हो। अगर उसके नीचे है तो 2.5 ml तक दीजिए तो बेहतर रहेगा। इसके बारे में मैंने आपको बता ही दिया कफ सिरप के बारे में। तो थैंक यू सो मच, और लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए प्लीज़। बाय बाय।